एक लड़का था, ठीक है। उसका किस्मत इतना ज़्यादा ख़राब था ना, ठीक है। जब भी वो कपड़ा धोता था ना तो बारिश हो जाता था, फिक्स एकदम। बोलते हैं ना, ऐसा सबके साथ कभी किसी के साथ होता है यार, जब भी मैं निकलूँ तो ये हो जाता है। तो एक दिन खूब टकाटक एकदम धूप निकला होता है, और तो सोचता है कि अच्छा आज धूप निकला हुआ है ना, आज तो बारिश नहीं होगा, हम जाते हैं दुकान पे सर्फ लाने। लेकिन उसका किस्मत इतना गंदा, जैसे ही दुकान पहुंचता है ना तो दिखता है कि एकदम पूरा घनघोर बादल जो है ना, एकदम पूरा उतना ही देर में छा जाता है। तब ये क्या करता है ना, ऊपर की तरफ देख के बोलता है, अब तो लगता है कि बारिश होगा। बोलता है नहीं नहीं नहीं, मैं तो यहाँ बिस्किट लेने आया था। Oh, no, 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 no.